नंबर फ्लैट बड़ा बाथरूम का वीडियो हो गया है। अब छोटा बाथरूम का दिखा दूँ। देखिए एक तो वजू खाना इसमें भी है, ठीक है। दो तो गीजर का पॉइंट है, एक तो शावर है, 3 वाल मिक्सर है, सिस्टम का पॉइंट है, कमोड का नल है। कमोड का पॉइंट हो गया है, नानी ट्रैप हो गया बाथरूम का वेस्ट, ठीक है। एक वॉशिंग मशीन देखिए इधर वॉशिंग मशीन था और ये एक तो वेस्ट, ठीक है।